तो आज मैं ड्रॉ करूंगा हटाके ककाशी एंड ककाशी को ड्रॉ करने पर बहुत व्यूज मिलता है, ऐसा हाकू संबाई ने बोला। मुझे ककाशी को छोटा बनाना था बट पता नहीं ये इतना बड़ा कैसे हो गया। मैं इसको बनाने के लिए मिक्सर मीडिया का इस्तेमाल करूँ। ये अब तक का मेरा बनाया हुआ सबसे लंबा शॉट है। आउटलाइन करने के लिए मैं ये चीप बॉल पेन का इस्तेमाल करूंगा। पहले मैंने बाल को अल्कोहल मार्कर किया एंड मास्क को मैंने ब्लू किया, लेकिन मुझे वो पसंद नहीं आया इसलिए मैंने बदल दिया। एंड इतना सब कुछ बोलने के बाद मेरा गला सूख गया। पहले मैं कपड़े को डार्क वैल्यू से स्टार्ट करूंगा एंड उसके बाद लाइट वैल्यू दूंगा। मैंने अभी तक इतना बड़ा ही ड्राइंग किया है, लेकिन इससे बड़ा अभी तक नहीं किया, तो मैं इससे भी बहुत बड़ा ड्राइंग करने की सोच रहा हूँ, जो मेरा फेवरेट एनिमे कैरेक्टर का होगा। सब लोग उस कैरेक्टर का नाम गेस करना, सही करता है तो कुछ नहीं मिलेगा। बैकग्राउंड में मुझे एक बड़ा ड्रैगन बनाना था। ड्रैगन मेरा सबसे फेवरेट मिथिकल क्रीचर है। आप लोगों का क्या फेवरेट है वो भी बताना। अगर यहाँ तक आप लोगों ने देख लिया तो लाइक और सब्सक्राइब भी करना भूलना मत।